भाई भाई यहाँ पर कब्र खोदनी है और हाँ असर से पहले खोदनी है क्योंकि असर के बाद मिट्टी है। ठीक है भाई। एक पल में है इधर से उधर। अरे भाई भाई क्या हुआ, क्यों रुक गए? अरे भाई इस कब्रिस्तान से जान की आवाज आ रही है। अरे क्या बकवास कर रहे हो, सुबह के 10 बजे है और यहाँ से अजान की आवाज कैसे आ जाएगी? रुको, मुझे भी उस कब्र से अजान की आवाज आ रही है और मुझे महसूस हो रहा है। चलकर देखते हैं। चलो भाई चलकर देखते हैं क्या होता। सुभान अल्लाह, लेकिन इस कब्र में से अजान की आवाज क्यों आ रही है? तो मैं बताता हूँ, ये कब्र मौजिम साहब की है जो बिना तनख्वाह लिए मस्जिद की अजान दिया करते थे। ऐसे इस कब्र में अजान की आवाज आती है।